जी इस गाड़ी में ये मसला आ रहा था कि इन्होंने प्लग वायर नहीं भी लगाए, उसके बाद भी गाड़ी को जब भी सर्विस करते थे तो गाड़ी को पानी लगता था। ये आप वीडियो ज़रा चेक करें। ये अभी भी भाई ने गाड़ी सर्विस की है मुकम्मल। ये सफाई आप चेक कर सकते हैं। जब भी फुल सर्विस करते थे गाड़ी की तो गाड़ी फिर स्टार्ट नहीं होती। इस मसले की वजह से इन्होंने प्लग वायर भी नहीं लगाई थी। प्लग वायर हमने मल्टीमीटर पे चेक किए, ये चेक करें 20 के पे हमने चेक किए, प्लग वायर बिल्कुल ठीक है। उसके बाद हमने इसके ऊपर टेप किया मुकम्मल, ये चेक करें, ये मुकम्मल मतलब टाइपिंग की है कि ये करंट वायर मतलब पानी इसके ऊपर जज़ब ना हो, क्योंकि टेप की वजह से पानी ऊपर से गिर जाता है, अंदर जज़ब नहीं होता। और दूसरा ये काम हमने किया है, अभी इसकी सफाई भी करेंगे। उधर से कुछ कर लिए, कुछ बाकी है। ये अंदर से जो कार्बन, ये कैमरा आप जरा पकड़े, इस कार्बन को भी अंदर से साफ़ करना है। ये जो साइड पे कार्बन को साफ़ करने के बाद क्लीनर के साथ भी आप इसको साफ़ कर सकते हैं। क्लीनर के साथ भी इसको आप साफ़ कर सकते हैं। और ये प्लग वायर, ये ग्रीस लगाई हुई है इस पर, और ग्रीस इसलिए लगाते हैं कि इधर पानी फिर अंदर नहीं जाता। ये जब वायर लगाएंगे तो वायर इस तरह लगेगी, तो ये ग्रीस साइड से ग्रीस होगी तो उसमें अंदर पानी नहीं जाएगा और करंट वायर स्पार्क नहीं करेगा। हमारी चैनल पे एक वीडियो है जो मार्गला 4 सिलेंडर का करंट वायर आ रहा है, तो आपने वीडियो में आपको दिखाया भी है, फिर भी आप देख सकते हैं। तो मार्गला का करंट इधर से वायर आ रहा था, तो इसमें वो उस वजह से हमने ये ग्रीस लगाई, उसकी भी ग्रीस लगाई है, वो ठीक होगी। अभी वायरिंग जो प्लग वायर है, ये जो अलहदा वायर है जो दोनों तरफ से एक जैसी है, ये इसकी होगी कोयल की वायर। और ये सुरख निशान बाद में होता है, बाद में ये जो क्लिप लगा हुआ है, मतलब ये रबड़ का जो टोपी वगैरह बनी हुई है, ये बाद में सुरख होती है, बाद में ब्लू होती है, लेकिन इस जैसी जो भी होगी वो इस तरफ लगेगी, ये सेंटर में। ये तीनों वायरें जो मेहरान की अगर होगी वो तीनों बराबर होगी। आप जरा कैमरा पीछे से जरा दिखाएं, या इधर से आए। मेहरान की तीनों वायरें बराबर होंगी। और सुजुकी, रावी और बोलान में ये होता है कि तीनों तारे जो है प्लग वायर इस तरह पकड़ के इस तरह इसका नाप करें, इस तरह इसका नाप करें। ये वाली वायर लंबी है, ये लंबी वायर जो है वो पहले नंबर पर लगेगी, और पहला नंबर इसका ये है। ज़रा नज़दीक करके दिखाएं, ये कट वाला निशान है, और यह निशान इसके साथ जो दाएं तरफ वायर लगेगी वो पहले नंबर पर होगी। रेडिएटर वाली सेट पहले नंबर पर होगी। ये भी चेक करें आप, इस दोनों वायरों को अगर चेक करें तो इनमें से एक लंबी होगी, अब छोटी होगी। ये लंबी वाली जो है ये दूसरे नंबर पर लगेगी, और ये दूसरे नंबर की जो वायर है ये कट निशान याद रखें। और ये वाला बाज़ डिस्ट्रीब्यूटर में ये जो कप होता है इसमें यह निशान लाजमी होगा, ये नहीं, ये चीज़ बाज़ की नहीं लगी होती। सुराह होता है इधर, ये चीज़ें होती ही नहीं है, इस तरह सुराह होता है। तो आपको ये चीज़ और ये कट का निशान याद रखना है। उसके बाद बाएं तरफ, इस चीज़ के बाएं तरफ जो वायर लगेगी वो दूसरे नंबर की है, दूसरे नंबर पे लंबी तार लगेगी। और सबसे छोटी वायर जो इसमें होगी प्लग वायर में से वो तीसरे नंबर की वायर होगी, और ये पेट्रोल वैक्यूम की तरफ नज़दीक होगी। गाड़ी में अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो ये कप इस तरह लगता है, इस तरह लगता है। तो ये गियर वाली साइड आएगी, ये पहले नंबर, और ये दूसरी तरफ जो होगी ये कार्पेटर के साथ नज़दीक वाली वायर होगी। और ये तीसरे नंबर वाली वायर जो है ये वाली होगी इस तरह। ये इधर वैक्यूम लगा होता है, इसी डिस्ट्रीब्यूटर के साथ वैक्यूम लगा होगा, आपको हम गाड़ी में दिखा सकते हैं। अभी हमने इसका मतलब डिस्ट्रीब्यूटर बाहर निकाला हुआ है, आप ज़रा कैमरा पकड़ें, ये इधर इस तरह लगेगी। तो ये अगर इधर इस तरह लगेगी तो ये दूसरे नंबर की वायर, ये पहले नंबर की वायर है। तीसरे नंबर की वायर ये जो है इधर से, ये इधर पेट्रोल वैक्यूम की तरफ है, आप चेक करें। दूसरे नंबर की वायर इधर कार्पेटर को नज़दीक है, इनलेट के साथ नज़दीक है, और ये पहले नंबर वायर जो है गियर की तरफ है। गियर के साथ ये नज़दीक नहीं, ये भी दूर है, ये भी ऊपर दूर है, इसका गियर के साथ मतलब नज़दीक फासला है, तो ये पहले नंबर की होगी।
जिस भी गाड़ी में पानी लगने का मसला हो, मतलब बारिश में वो मिसिंग करे, सबसे पहले प्लग वायर को चेक करें। प्लग वायर अगर ठीक है तो उसके बाद इसके ऊपर टाइप करें। ये टाइपिंग हमने की अभी, आप चेक कर सकते हैं। इस तरह टाइप करें और टेप लगाते हुए यहाँ पे हल्के हाथ से, अगर खींच के आप टेप लगाएंगे तो ये प्लग के ऊपर फिर नहीं लगेगी। और डिस्ट्रीब्यूटर कप का कार्बन साफ़ किया करें, ये भी हम साफ़ करेंगे। दूसरा, कंडेंसर इसके साथ दोनों लगे होने चाहिए। बाज़ गाड़ी में जेन्युइन एक आता है, एक के साथ अगर गाड़ी आप सीएनजी पे चलाते हैं तो एक कंडेंसर, इसके साथ तो दोनों लगे हुए हैं पहले से, लेकिन ये दोनों अगर नहीं लगे होंगे तो बारिश में आपकी गाड़ी फिर भी मसला करेगी, या सर्विस करेंगे तो फिर भी मसला करेगी। दूसरा, ये रूटर चेक किया करें। अगर रूटर की ये जगह ख़राब हो, जिस तरह या ज़्यादा स्क्रैच हो या खड़ा जिसको कहते हैं आम ज़बान में, इधर मतलब सुराख बनाओ, खड़ा बनाओ, तो ये रूटर फिर चेंज किया करें। क्योंकि अगर आप रूटर चेंज नहीं करेंगे, पुराना रूटर बाज़ गाड़ियों में चलता है, बाज़ में नहीं चलता, वो अगर तफसील से मैं बताऊं तो घंटे से भी ज़्यादा वीडियो हो जाएगी। बाज़ गाड़ियों का ये राड बना होता है, बनने के बाद वो रूटर को ख़त्म कर दिए, मतलब ख़राब कर दिए। तो आप इस तरह करें, यहाँ पे जो चेन लगा हुआ है इस चेन की जगह आप इस तरह करें, या डबल चेन लगाएं, या इस तरह करें सुजुकी पिस्टन का कोई रिंग रख ले, आपका रूटर कभी ख़राब नहीं होगा, इसके दरमियान गैप बन जाएगा। मज़ीद इस तरह अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें कि आपको मज़ीद आसानी से अच्छी वीडियो मिल सके।